ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇਤਾ ਦਰਵੇਸ਼ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢੀਂਡਸਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲਾਈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀਨੀਅਰ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਵਜੋਂ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵਜੋਂ ਵੀ ਔਰ ਇੱਕ ਨੇਕ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਵਜੋਂ ਵੀ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਾਲ ਜੋ NDA ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ BJP ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਫਲਤਾ ਸਹਿਤ ਇੰਨੇ ਲੰਬੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਚਲਾਉਣ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਦਾ। ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟੇਰੀਅਨ ਰਹੇ ਔਰ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ NDA ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਨੁਭਵ ਜੋ ਹਨ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨੂੰ ਦਰਪੇਸ਼ ਕੌਮੀ ਅਤੇ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਮਸਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਆਪ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਅੱਜ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਇਨਕਲਾਬ ਆਇਆ ਹੈ, ਚੇਂਜ ਆਈ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਦਿਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਨ, ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕੀ ਭਵਿੱਖ ਹੋਵੇਗਾ। ਢੀਂਡਸਾ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਯੁੱਗ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਅਨੁਭਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਇਹ ਅਨੁਭਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੇ ਆਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਜਾਗੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਐਜ਼ ਏ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਚੇਂਜ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਗੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਨਵੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਉਤਰੇਗੀ ਔਰ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਹੋਰ ਤਰੱਕੀ, ਚਾਹੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਲਾਓ ਚਾਹੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਲਾਓ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੁਧਾਰ ਆਏਗਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਇਹੀ ਉਮੀਦਾਂ। ਇਸ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਹਰ ਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧਤਾ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਆਸਾਂ ਹਨ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜੋ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁਖਾਂਤ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਮਾਰ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟੈਕਸ ਹੋਲੀਡੇ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਆਂਢੀ ਰਾਜਾਂ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼, ਉੱਤਰਾਖੰਡ, ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ, ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਸਨਅਤ ਦਾ ਪਲਾਇਨ ਹੋਇਆ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਔਰ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸਾਂ ਅਤੇ ਉਮੀਦਾਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਵਿਭਾਰ ਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਇਸ ਕੈਬਨਿਟ ਜਾਣ ਤੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰ ਸਕਣਗੇ ਅਤੇ NDA ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਤੀ ਕੀ ਰਵੱਈਆ ਹੋਵੇਗਾ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਢੀਂਡਸਾ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਵੀਂ ਜੋ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮੁਹੱਈਆ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਟੀਮ ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਲੜਕੇ ਅਤੇ ਲੜਕੀਆਂ, ਇਹ ਕਹਿ ਲਓ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਬੜੀ ਤਾਦਾਦ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਮੀਦਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਜਿਹਨੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਐਜ਼ ਏ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭਾਇਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਵੱਈਆ ਰਿਹਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ, ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਆਉਣਗੇ ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੂਬਾ ਹੈ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਸੰਬੰਧ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਔਰ ਦੋਨੇ ਪੰਜਾਬ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੋਨੇ ਪੰਜਾਬਾਂ ਦੀ, ਚਾਹੇ ਉੱਧਰਲਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਚਾਹੇ ਇੱਧਰਲਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਹੁਣ ਵਪਾਰ ਖੁੱਲ੍ਹੇਗਾ, ਅੱਛੇ ਸੰਬੰਧ ਬਣਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਦੋਨੇ ਪੰਜਾਬਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਏ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਧਰਲੇ ਦੇ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਹਾਇਕ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬੀਬਾ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ, ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅਨਿਆ ਹੋਏ ਨੇ, ਧੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ,
यूपी की सरकार विच वो दूर करन विच और पंजाब नूं दुबारा जो धक्के किए गए फाइनैंशली जां पोलिटिकली उन्हां नूं दूर करन विच भी मैं समझदा सहाई होणगे और मैं उम्मीद भी करदा और अरदास भी करदा कि वो अपने मिशन विच कामयाब हो। ढिंडसा साहब भी बहुत प्रभावशाली तरीके दे नाल हिंदुस्तान की पार्लीमेंट और हिंदुस्तान के सरकार पास उठाते रहे हैं, केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और अपने केंद्रीय मंत्री के समय में इन्होंने जो काम किए अज भी लोग उन्होंने कामों याद करते हैं। लोग यह समझते सन कि क्योंकि ढिंडसा साहब बहुत पुराने पार्लियामेंटेरियन पुराने मिनिस्टर भी रह चुके हैं और इन्हों का हक भी बनता है कि ये मौजूदा मंत्रिमंडल भी जान, लेकिन त्याग की मूर्ति दरवेश सियासतदान सरदार सुखदेव सिंह ढिंडसा अपने मूहों दसनगे कि उन्होंने ये दोबारा अपने श्रोमणी अकाली दल के हितों लिए और पंजाब के काज लिए इन्होंने क्यों अपना कैबिनेट मंत्री का जो दावा से उसको छड़िया ढिंडसा साहब। मैं बाल साहब का बड़ा धनवादी हाँ कि जो मैं हार गया, हारन तो बाद उन मेरे को घर आए तो उन्होंने कहा तुम दसो, मैं क्या देखो जी मेरा मॉरली बिल्कुल हक नहीं, मेरा हक नहीं है हूँ ना, मैं चाहवान तो ना ही मेरा हक बनता, इस करके तुम फैसला करो किसी को देना है कि मैं रिस्पोंसिबिलिटी मैं अपनी समझदा कि कोई भी बंदा जो एक बार लोगों ने हरा दिता हो फतवे के अगे सिर चुकाया अपने, इस करके मेरा नहीं हक, मेरा कदे भी तुम हूँ सोचो ना कि मैं कोई यदा आस बन दा जां मैनू कोई इच्छा है, इस करके नौ तो सही है जे नौजवानी है तो भी बाहर समझता है, जे कोई सीनियर लैना है तो बरमपुरा जी ने या भुंदर साहब ने, मैं ही सुजैसट भी किया और मैं समझदा कि मैं बाल साहब मेरे को पहले सब तो पहला आए थे कि तुम दसो की हो, मैं उन्होंने पहले दिन ही कह दिता कि मेरा मोरली हूँ कोई हक नहीं क्योंकि मैं कदे नहीं नहीं ढिंडसा साहब के इन्हों विचारों तो स्पष्ट होता है कि इन्हों की कितनी वड्डी ग्रेटनेस है कि श्रोमणी अकाली दल के प्रधान और पंजाब के मौजूदा मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल वालों इन्हों के घर आ के इन्हों पेशकश करने के बावजूद भी इन्होंने बड़े वड्डे दिल के नाल कहा कि बीबा हरसिमरत कौर बादल या होर कोई भी सीनियर अकाली लीडर मंत्री बन जाए वो मैनू कोई इतराज नहीं होगा क्योंकि मैं लोगों के फतवे अगे सिर चुका चुका हाँ और जो भी फैसला मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों ने दिता मैं उसको खिड़े मत्थे प्रवान करता हाँ, मेरी अंतरात्मा नहीं मनती कि मैं हूँ किसी मंत्री दे उहदे लई अपने आप को मैं आस रख के और उहदे उत्ते अपना दावा करा और इन्होंने सारे दावे छड़ दिते और इन्होंने श्रोमणी अकाली दल के एक वफादार नेता वजो दोबारा सारे संसार के लोगों ने दस दिता कि वह अपनी कौम के हितों की राखी लई आवाज़ भी उठाते रहेंगे और बिल्कुल निष्काम होके इच्छा रहित होके किसी लालसा तो बिना ये इस तरह अपने प्यारे पंथ की अपनी कौम की श्रोमणी अकाली दल की सेवा करते रहेंगे। ढिंडसा साहब बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने इन्ना मेहनत मानत किया, सारा हमेशा प्यार सत्कार दिता, बहुत मेहरबानी। पंजाब के जिन्हों मसलों का तुम जिक्र किया भावें महंगाई है भावें भ्रिष्टाचार है भावें किसानी के मसले ने या होर बड़िया गंभीर समस्यावान अज देश के सामने ने, लेकिन पंजाब दे विच जो तुरंत करने वाले काम हैं क्योंकि पंजाब ने बड़ा दुखांत झलिया कर्जे की मार हेठा भी और हुण इमीजिएट जो पंजाब दे विच तुसी हालिया इलैक्शन दे विच अपने तजर्बियां दे नाल अनुभव किया है कि लोगों दीआं किस तरह दीआं समस्यावान ने उन्होंने किस तरह का असी समाधान कर सकते हैं क्योंकि पंजाब दे नहीं हिंदुस्तान दे नहीं सारे संसार दे लोग भुंदर साहब वल नज़र रख के बैठे ने क्योंकि बहुत पुराने लीडर ने सारे संसार विच सिख इन्हां दी इज्जत करते हैं और इन्हां तो आसा रखते हैं कि ब्लैक लिस्ट वर्गे मसले और जो बाहरले देशों च वसदे सिखां दा श्रोमणी अकाली दल नाल नेड़ रहा है और जो उन्हां दीआं चिंतावां ने सिख धर्म प्रति सिख कौम के भविख प्रति खास करके नौजवानों विच बच्चों विच जो सिखी तो दूर जाके पतत पुण्य की लहर चली है जिस नाल श्रोमणी अकाली दल का करैक्टर और सिखी के सरूप में नवा चैलेंज खड़ा होया उहदे बारे भी ये साढ़े दर्शकों नूं दसणगे। तुसी बहुत अच्छा सरसा पॉइंट है जो रेज किया है, साढ़े जो तुरंत मसले है तो भखदे मसले है उन्हां च मैं पहला लफ्ज़ जनरल किसानी वरत्या सी, किसानी दे नाल सारियां गल्लां लिंक करदियां, जे किसानी समस्या च है तां ही समस्या च है जे उह करजाई है, जे किसानी
कमजोर पैंदी है तो देश कमजोर पैंदा है, क्योंकि जदों फूड दे विच असी कमी सी तां कदे अमरीका अगे हथ वांदे सी, कदे रशिया अगे हथ वांदे सी, अज असी सरप्लस कर गए उहदा सिरा पंजाब दी किसानी नूं। पंजाब ने अपना आप तां तबाह कर लिया लेकिन देश बचाता। अज देश नूं साडी मदद ते आउणा चाहीदा, साडे पाणी दे मसले वी हल करने चाहीदे, साडे करजे दे वी किसानी दे मसले हल करने चाहीदे, साडे भावां दे मसले वी हल करने चाहीदे। दूजे नंबर ते जो साडा भखदे मसलियां चों अधे है वो जो दिल्ली की वजह कारण कांग्रेस गौरमेंटा की वजह कारण पंजाब 15 साल हालात माड़े रहे, वो जो नुकसान असी झल्लिया वो साडे सारा मोढ़ियां ते, वो जो असी करजाई भी होए, असी अपनी जवानी अपना पंजाब साडा बर्बाद भी होया, जिम्मेवारी सारी कांग्रेस ते सी, उहदियां गलत नीतियां ते सी, उहदे नाल साडे बच्चे भी विदेशां चले गए इस दीआं मारां तों डरदे होए। अज कोई ब्लैकलिस्ट कर छड्डिया, कोई कर छड्डिया, मैं समझदा कि जो अज साडे PM साहब है भाई मोदी साहब का जो बयान सी पहला कि सानू सारा भुल के अमन ते तरक्की वल सानू तुरना चाहीदा, सो उस दे मद्देनज़र मैं आस करदा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो है श्री मोदी साहब वो ये भी ब्लैकलिस्ट वाले मसलों भी पहल के आधार पर असी जतन करा कि हल करावा कि जो हो गया इस सारे छड्डो, किसी बच्चे का कोई अज क्राइम है ठीक है, जो जो भी 30-30 साल पुरानी गल्लां हो गई ने, तो वो जे किसी वेले कोई बच्चा गलती कर गया जो ठीक रस्ते पर पै गया तो बाहर बैठा है तो सानू सिर्फ आउण जाण दी छोटी देनी ना, होर तां असीं कुछ करना नहीं। इस करके सानू ब्लैकलिस्ट खत्म करके नवां अध्याय पंजाब की तरक्की वास्ते, देश के भले वास्ते, देश की एकता वास्ते सानू शुरू करना चाहिए, ये तो असीं अपने पूरे जतन करांगे। मैं बुद्धर साहब नूं पुछना चाहवांगा कि मोदी साहब की रीस करके कि अकाली दल भी इन्हां अपनियां शानदार परंपरावां नूं अगे वधाउण लई यतन करेगा? सर साहब बहुत तुसीं जो गल सही है पंजाब बारे ढुकमी है, क्योंकि तुसीं आप गुरसिख हो, तुसीं बड़ियां लड़ाइयां लड़ियां ने बचपन तो फैडरेशन तो शुरू किया, बड़ियां मारां सिखी वास्ते खाधियां ने, अकाली दल वास्ते खाधियां ने, थोड़ा परिवार कुरबानी वाला है, बहुत बड़ी कुरबानी है। तुसीं वह सवाल जिहड़ा है लियांदा है बहुत अच्छी गल है, ये साडी अपनी ड्यूटी है, इहदा हिंदुस्तान की सरकार नाल तलकात नहीं। मोदी साहब ने देश जिहड़ी परंपरा शुरू की है कि असीं हिंदुस्तानी हाँ, साडी जो कल्चर है, साडा जो धर्म है, सब नूं सानूं प्यार सत्कार देना चाहीदा, भावें कोई मसीत नूं मंनदा है, भावें कोई चर्च नूं मंनदा है, भावें कोई मंदिर नूं मंनदा है, कोई गुरद्वारे नूं मंनदा है, ये उन्होंने अच्छा किया। तो सानू अपनी ड्यूटी ते भी जो साडा है असीं चिंतित हाँ कि साडे पंजाब साडे बच्चे आ जिहड़े वो केसां तों रहित हो रहे ने, नशियां जा रहे ने, इन्हां चीज़ां नूं रोकण वास्ते सानू दिन रात एक करना चाहीदा, और इहदे वास्ते जिथे लीडरशिप की ड्यूटी है उत्थे धार्मिक संस्थावां की ड्यूटी है, उत्थे बच्चों के जो माता पिता है मैं उन्हां तों भी सहयोग की मंग करदा कि आप सारे जुड़ांगे, रल के लगांगे तो यह मसला हल होएगा। ये बहुत बड़ा मसला है, गुरु गोबिंद सिंह ने अपना परिवार वार के, अपने पंज प्यारे वार के, ता ये जिहड़े सी सानू चीज़ां लैके दित्तियां सी, अज वो साडी गैरत साडी अणख, जे साडा सिखी सरूप ही है नहीं तो साडी वह गैरत भी नहीं रह जाती। इस करके सानू उस अपनी पुरानी अणख नूं कायम करन वास्ते सानू चाहीदा कि असीं इन्हां परंपरावां ते मैं सहयोग मंगदा नवीं पीढ़ी के बच्चों के माता पिता तो, असी भी अपने वालों सारा जतन, बाद साहब की भी हर कोशिश है कि अच्छे स्कूल जिन्हां धार्मिक विद्या होवे, और नाल नाल उन्हां बच्चों जिहड़े सिखी सरूप च जिन्हां दे माँ प्यो सिखी सरूप च उन्हां दी फीसां माफ कीतियां जाण, होर हर तरीके नाल कोशिश है कि असी जिहड़ा है दुआरा साडी जिहड़ी नौजवान पीढ़ी है उस नूं मोड़ के उन्हां परंपरावां ते लैके आईए, ते नाल ही असी यतन करदे आ जिवें तुसीं देखिया इत्थे लिआंदा है असा सुवीर सिंह जो पिछे ओथ लई है, तो साढ़े भी सारे जो धार्मिक सी कोई टकसाली या जो भी पुराने जिन्हें साढ़े से धार्मिक जथेबंदियों के मुखी उस वेले देखा होना सारे स्टेजा पर विराजमान सन। अज भी साड़ी कोशिश है कि असं उन्होंने सारे नाल लेके चलते हैं, तो सारे दे जतन है कि असी इस जो साड़ी सब तो जरूरी जो साड़ा हिस्सा है कि जे साड़ी अपनी नहीं रह गया धर्म तो फिर असी होर की करांगे, इस करके जरूरी है पहला, सो उहदे वास्ते भी असीं अपने वल्लों जतन कर रहे हैं, तो सारे जतन तो इसे चढ़नगे जे सारी संगत भी उस सहयोग करेगी, सारिया धार्मिक संस्थावां सहयोग करनगियां, SGPC पूरा जतन करेगी, SG दा प्रधान पूरा जोर लाएगा, सो जी इस दे वल साडा दिमाग है कि साडी जो प्रथा गुरु नानक देव गुरु गोबिंद सिंह जी कायम कर गए उस दे द्वारा फिर साडी नवीं पीढ़ी नूं चलण दी गुरु शक्ति बख्शे, असीं अपने जतन
पूरे जोर नाल कर रहे हैं। साडे दर्शकों ने सरदार बलविंदर सिंह भुंदड़ दे मन मंदर दी गल नूं हिरदे दे वलवलियां नूं सुनिया है। ये खालसा पंथ लई सारे संसार च वसदे सिखां लई बड़ी तसली और खुशी वाली गल है कि श्रोमणी अकाली दल कोल इहो जिहे टकसाली लीडर हन जिन्हां दी सिख धर्म नाल प्रतिबद्धता श्रोमणी अकाली नाल प्रतिबद्धता इतनी कमाल दी है कि उह हुण वी चाहुंदे हन कि श्रोमणी अकाली दल स्वरूप करैक्टर जो है असी उस नूं बरकरार रखीए और आने वाले समय में हालिया चोणां तों सबक सीख के लोगों दीआं जो साडे तों इच्छावां हन उहनां नूं असी पूरा करिए। और साडा विश्वास है कि भुंदड़ साहिब वर्गे सीनियर लीडर जो सचमुच ही सच्चे दिलों अपने कौम नाल वचनबद्ध हन उहनां दीआं इच्छावां नूं फल लगेगा। अते इह जो नवीं सरकार आई है इस नवें युग दे शुरू होण नाल सिक्खी दा वी भविख रोशन साडे सामने आएगा। इहनां शब्दां नाल मैं भुंदड़ साहिब दा बहुत बहुत धन्नवाद करदा अते आस करदा हाँ कि कौम दी इसे तरह अगवाई करदे रहणगे अते श्रोमणी अकाली दल नूं इसे तरह सेध देंदे रहणगे। बहुत धन्नवाद जी। खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।